अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर फैसल है और मैं एक पल्मोनोलॉजिस्ट हूँ किंगस्टन हॉस्पिटल मासफ टैंक पर। आज हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान होने वाली खांसी या दम चढ़ना। प्रेगनेंसी के टाइम पर खांसी होना या दम चढ़ना काफी कॉमन बात है। ये इन्फेक्शन से हो सकता है या एलर्जी से भी हो सकता है। अगर खांसी के साथ आपको थ्रोट पेन है, गले में खिचखिचाहट है, तो मोस्टली ये थ्रोट इन्फेक्शन है। इसके लिए आप ओरल हाइजीन मेंटेन करना काफी जरूरी है। सॉल्ट वाटर गार्गल मतलब नमक के पानी से गरारा या क्लोरहेक्सिडिन माउथवॉश से गरारा, सुबह शाम ब्रश करना, अपना डेंटल हाइजीन मेंटेन करना, इससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। अगर इससे भी फ़र्क ना पड़े तो एंटीबायोटिक्स लेना ज़रूरी पड़ सकता है। नेक्स्ट चीज़ है, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी खांसी या दम चढ़ना आपकी सीने की वजह से हो रहा है या आपको सीने से सीटी की आवाज़ आ रही है, तो ये मोस्टली एलर्जी या आस्थमा भी हो सकता है। प्रेगनेंसी के दौरान अस्थमा होना एक कॉमन फाइंडिंग है। इसे हम प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड आस्थमा कहते हैं। कई सारे लोगों को सेकेंड या थर्ड मंथ से ये सीने से आवाज़ आना और एस्थमेटिक फीचर्स शुरू होते हैं। इसमें भी कोई घबराने की बात नहीं है। नेबुलाइजर से और सही दवाइयों से काफ़ी कंट्रोल में आ सकता है। सो प्लीज़, अगर आपको ऐसे सिम्टम्स हो रहे हैं या किसी आपके फ्रेंड्स या फैमिली में ऐसे सिम्टम्स हो रहे हैं, तो प्लीज़ ये उनसे वीडियो शेयर करिए। कई सारे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं जिनको ऐसे सिम्टम्स हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जल्दी ठीक होके जाते हैं। तो प्लीज़ ये वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिए ताकि सबको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। थैंक यू।